हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते एंड वेलकम टू माय न्यू अनबॉक्सिंग वीडियो। तो फ्रेंड्स, मुझे फिर से रिसीव हुई है एक पार्सल। तो फ्रेंड्स, एक्चुअली क्या है कि मैं खुद परेशान हूँ। मैं सोच रही हूँ ना फ्रेंड्स कि मैं ये जो मीशो का ऐप है अपने फ़ोन से अनइंस्टॉल ही कर दूँ, क्योंकि जब भी मैं ऐप खोलती हूँ मुझे कोई ना कोई चीज़ पसंद आ जाती है और मैं ऑटोमेटिकली उसमें ऑर्डर करने लग जाती हूँ। फ्रेंड्स, मैं खुद ही परेशान हूँ और मेरे घर वाले भी। मैं इतना शॉपिंग करने लगी हूँ आजकल ऑनलाइन, कभी अपने लिए, कभी गार्डन के लिए, ज़्यादातर गार्डन के लिए। तो खैर वो बात छोड़े फ्रेंड्स, वो जब होगा तब होगा, देखी जाएगी। बट मैंने मंगाया है ये ओ ड्रैगन फ्रूट के प्लांट है फ्रेंड्स, ठीक है। इसमें 3 प्लांट है। और उसमें थे कि एक तो येलो, एक वाइट और एक पिंक कलर का फ्रूट दिखाया था। तो मुझे अच्छा लगा और मुझे उम्मीद भी है कि मुझे वही कलर सेम का फ्रूट मिले इसमें आगे फ्यूचर में। तो चलिए इसका करते हैं अनबॉक्सिंग, ठीक है फ्रेंड्स। ये है मेरा फेवरेट, ये हमेशा अनबॉक्सिंग के लिए काम आता है मुझे। इस बार वो अच्छे से पैकिंग कर रखा है, मतलब इजी है खोलने के लिए। फ्रेंड्स, मेरे पास तो पहले भी 2 प्लांट है फ्रेंड्स, लेकिन उसमें पता नहीं कौन सा कलर है। मेरा फेवरेट कलर लगता है ड्रैगन फ्रूट में पिंक वाली। और निकालती हूँ मैं, ये रहा फ्रेंड्स प्लांट, ठीक है। अच्छे लग रहे हैं अभी तो। एक मिनट, ये देखिए फ्रेंड्स, ये 1 2 3, 1 2 3 प्लांट है फ्रेंड्स। और देखिए इसका कंडीशन बहुत बढ़िया है, अच्छी है। और देखिए कितनी बड़ी है प्लांट है ना फ्रेंड्स। पहले जो मैं मंगाई थी वो बहुत छोटे थे, ये तो बहुत बड़े हैं और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे मिला है मुझे फ्रेंड्स। तो मैंने भी मंगाया है। अब मैं इसको करूँगी रिपोर्टिंग, और इसमें से जो फ्रूटिंग होगी मैं उसका इंतज़ार है, उस पल का, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप लोग भी मंगा सकते हैं मीशो से ये प्लांट और अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोगों को मेरी ये छोटी सी वीडियो अनबॉक्सिंग अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग या वीडियो में। तब तक के लिए आप सब लोग खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए फ्रेंड्स। एंड हैप्पी गार्डनिंग। हैव अ नाइस डे फ्रेंड्स। नमस्ते, बाय बाय।